दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ यदि दोस्तों आपके फ़ोन की साउंड की क्वालिटी बिल्कुल बेकार हो चुकी है। दोस्तों आपके फ़ोन में बिल्कुल भी आवाज़ नहीं आती है। आपने बहुत बार कोशिश करी अपने फ़ोन को ठीक करने की, पर दोस्तों ठीक नहीं हो पाया है। आपको इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक करना है दोस्तों मैं इस वीडियो में पूरा सोल्यूशन बताने वाला हूँ। A to Z सब कुछ आपको इस वीडियो में कवर करने वाला हूँ। दोस्तों आपको करना क्या होगा, आपको सबसे पहले मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब और शेयर जरूर कीजिए। आपको दोस्तों सबसे पहले जाना है फ़ोन सेटिंग में। दोस्तों फ़ोन सेटिंग में जाने के बाद आपको थोड़ा नीचे आ जाना है। आपको नीचे चलते जाना है और आपको यहाँ नजर आएगा एडिशनल सेटिंग वाला ऑप्शन। आपको एडिशनल सेटिंग वाले ऑप्शन पे चले जाना है। एडिशनल सेटिंग वाले ऑप्शन पे जाने के बाद दोस्तों आपको यही एक ऑप्शन मिलेगा जिससे आपके फ़ोन के साउंड की क्वालिटी बहुत ही अच्छी हो जाएगी और साउंड बहुत अच्छा आएगा। आपको जाना है सबसे पहले, आपको जाना है क्लियर स्पीकर। क्लियर स्पीकर पे चले जाना है। क्लियर स्पीकर पे जाने के बाद आपको सबसे नीचे आ जाना है और आपको यहाँ से स्टार्ट कर देना है। दोस्तों मेरे फ़ोन में ये फीचर स्टार्ट नहीं हो रहा है क्योंकि दोस्तों मैंने ये फीचर पहले से ही इस्तेमाल कर लिया है, जिस वजह से दोस्तों यह स्टार्ट नहीं हो रहा है। दोस्तों मेरे फ़ोन के साउंड में कुछ दिक्कत आती है या परेशानी आती तो दोस्तों यह फीचर स्टार्ट हो जाता। दोस्तों मेरे फ़ोन के साउंड में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, जिस वजह से दोस्तों यह फीचर स्टार्ट नहीं हो रहा है। और दोस्तों आपको फिर बैक पर जाना है। बैक पर जाने के बाद यदि आपके फ़ोन में पानी भर चुका है तो दोस्तों आपको अपने फ़ोन को 2 से 3 घंटे के लिए धूप में डाल के छोड़ देना है और फिर आपको अपने फ़ोन को स्विच ऑफ कर लेना है। स्विच ऑफ करने के बाद आपको अपने फ़ोन को फिर से चालू कर देना है। इसके बाद आपके फ़ोन के स्पीकर में जो प्रॉब्लम आ रही थी वह प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। यदि फिर भी आपके फ़ोन के स्पीकर में प्रॉब्लम आ रही है तो दोस्तों आपको अपने फ़ोन को किसी टेक्निकल पे जाकर दिखाना चाहिए। यदि दोस्तों आपको यह वीडियो पसंद आए तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब और शेयर जरूर कीजिए। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक बाय, धन्यवाद दोस्तों।